कोविड के बारे में या इसकी वैक्सीनेशन जो लॉन्च की जा रही है उसके हवाले से किसी भी ख़बर को किसी भी अफवाह को फैलाने से पहले हमेशा ये याद रखिएगा कि इस्लाम हमें किसी भी झूठी खबर को किसी भी अफवाह को फैलाने से मना करता है और याद रखिए कि इसकी कितनी सख्त वईद नबी करीम सल्ला वसल्म ने बयान फरमाई है आपने फरमाया कि आदमी के झूठा होने के लिए यही बात काफ़ी है कि वो बगैर तहकीक के सुनी सुनाई बात को आगे पहुंचा दे कोरोना के इस में मैंने बजातेनाजे पढ़ाए हैं आप यकीन कीजिए इस साल, में, ये का जो है, इस साल है इतने जनाजे पढ़ाए मैंने के शायद इससे पहले अपनी मेरी बाकी जिंदगी में मैंने मजमू तौर पर उतने जनाजे नहीं पढ़ाए होंगे जितने जनाजे ये कोरोना की वबा के दौरान मैंने पढ़ाए हैं कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि इस कदर कसीर तादाद में लोग पैदर पैद तसलसल के साथ जो है ना वो उनकी अमवात हो रही हूँ और फिर ये जो लोग इनकार करते हैं कि ये कोरोना कुछ भी नहीं है हमने मरीज़ों को बजात ख़ुद मतलब ऑब्ज़र्व किया है हॉस्पिटल्स में जाकर ऑब्ज़र्व किया है ये जो अफवाह फैलाई जाती है कि मरज़ होता कोरोना का नहीं है और डॉक्टर उसको ज़बरदस्ती डाल देते हैं ये सारी डिस इंफॉर्मेशन है किसी बंदे के पास देखिए कोई इसकी दलील नहीं होती है जब माशरे में इस तरह की गलत अफवाहें फैलाई जाती हैं एक बीमारी जिसका वजूद है और बाकायदा उसको साबित किया गया है और उसका मुशाह किया गया है लोगों की अमवात हुई हैं लाखों की तादाद में और जहालत की बुनियाद पर जब कोई ये अफवाह मुआरे के अंदर फैला देता है कि जनाब ये तो कुछ भी नहीं है इसका तो वजूद ही नहीं है तो इस किस्म की अफवाहें जब किसी मुआरे में फैल जाती हैं तो इसका एक तो नुकसान ये होता है कि तबी इदारों की तरफ से जो सेहत और इसके मामले में जो काम करने वाले लोग हैं उनकी तरफ से जो एहतियाती तदाबीर बताई जाती हैं लोग उन पर अमल करने में जो है ना वो सुस्ती का मुजाहरा करते हैं एहतियाती तदबीर को इख्तियार करना ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है देखें एक बंदे को ठंड लग रही है ना तो वो गर्म कपड़ा पहनेगा तो वो कहिए मुझे कोई ज़रूरत नहीं है मैं अल्लाह पर भरोसा करके तो यूं ही बारीक सी बनियान पहन के बाहर निकल जाता हूँ अल्लाह पर तवक्कुल करके नहीं वो सर्दी से बचने के लिए गर्म कपड़ा पहनेगा तो इसको तोल के ख़िलाफ़ कोई भी नहीं कहेगा ना तो इसी तरह अगर एक बीमारी है और उसके जरासीम फैलने का अंदेशा है तबी माहिरीन ने डॉक्टर्स हजरात ने यह कहा है बाकायदा रिसर्च के बाद कि इससे बचने के लिए एहतियाती तदाबीबीर को इख्तियार किया जाए तो ये बात कहना कि इन तदाबीर को इख्तियार करने की कोई ज़रूरत नहीं है तो ये जहालत की बात है ये कोई तवक्ल नहीं है ये जहालत और बेवकूफ़ी है ऐसी बातें करना जिस तरह बीमारी के बाद इलाज कराना ये शर्य हुक्म है बाकायदा इसी तरह बीमारी से पहले हिफाजती तदाबीर को इख्तियार करना ये भी शर् तालीम है तो मुख्तलिफ बीमारियाँ जिनके बारे में मेडिकल साइंस ये प्रूफ कर देती है कि उसके जरासीम जो है ना वो माशरे में फैले हुए हैं तो उस बीमारी से बचने के लिए उसकी वैक्सीनेशन उसके कतरे ड्रॉप्स वग़ैरह जो भी इलाज का तरीका डॉक्टर ज़रा तजवीज़ करते हैं और उससे बचने के लिए वैक्सीनेशन बनाई जाती है कतरे पिलाए पिलाने की जो है ना वो मुहिम चलाई जाती है तो इस्लाम हमें इस बात से मना नहीं करता है कि हम बीमारी से पहले अपना बचाव करने के लिए वैक्सीनेशन या ये कतरे वगैरह के ज़रिए से बीमारी से बचाव का पहले से ही अहतमाम करें मैं तो नहीं जानता कि ये जो वैक्सीनेशन आई है ये इस कोविड के बारे में इसके जो अज्जा हैं वो क्या हैं देखिए हलाल और हराम का फतवा कि उसके अंदर कोई नशा चीज़ है कोई कोई ऐसी हराम चीज़ जो शरी, शरीय ने जिन चीज़ों को हराम कहा है कोई हराम का जुज्व उसमें शामिल किया ये तो लेबॉटरीज के अंदर ही होकर डॉक्टर हजारत जो है ना वो इसके बारे में फैसला दे सकते हैं तो मैं तो एक दीनी तलब इल्म होने के हसीय से या शरी मालूम जो है ना वो दे सकता हूँ लेकिन यहां पर एक बात मैं जरूर अर्ज करना चाहता हूँ कि अगर ये चीज़ साबित हो जाए कि कोई चीज़ हराम है तो एक हराम चीज़ के बारे में शरीयत का दो टोक ये फैसला है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मौजूद है हदीस की किताबों में आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने किसी हराम चीज़ में इलाज नहीं रखा है शिफा नहीं रखी है इस्लाम बिल्कुल भी नहीं रोकता है कि हम किसी बीमारी से बचने के लिए हिफाजती तदबीर के तौर पर वैक्सीनेशन हो या कोई भी और तरीका इलाज हो हलाल हम उसको इख्तियार करें तो इसलिए अगर वैक्सीनेशन का कहा जाता है हकूमती इदारों की तरफ से के इसके कोविड से बचने के लिए एहतियाती तदबीर के तौर पर हम पाकिस्तानी शहरीों को वैक्सीनेशन करेंगे इनकी इस बीमारी से बचने के लिए तो पाकिस्तानी शहरीों को हुकूमत का कान करना चाहिए और इस मामले में जो झूठी अफवाहें होती हैं उनको ख़ातिर में नहीं लाना चाहिए